बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कराची वालों, बारिशों की अचानक बड़ी खुशखबरी आ गई। मानसून बारिशों का सिलसिला पहुंच गया। शदीद गरज चमक के तूफ़ान कराची सिंध की तरफ आ रहे हैं। किस वक्त बारिशों का इम्कान, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए, बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर एक नज़र डालते हैं तो कराची शहर में इस वक्त समंदरी हवाएं सुस्त रफ्तार से चल रही हैं। मौसम खुशगवार है। मानसून बारिशों का सिलसिला दाखिल हो चुका है। आज दोपहर से शहर के करीबी इलाकों में नूरियाबाद, बैरिया टाउन हब के करीब बारिश का सिलसिला जारी है। शहर में अब बादल दाखिल होना शुरू हो चुके हैं। अगर बारिश में मज़ीद शिद्दत आई तो आने वाले चंद घंटों बाद शहर में आंधी गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात बन सकते हैं। बाकी आने वाले 24 घंटों के दौरान शहर में बारिश के इम्कानात का मज़ीद इम्कानात में रोशन हो सकते हैं। आज रात के दौरान वस्ती मगरबी जनूबी बालाई सिंध में सखर, लारकाना, जैकाबाद, शिकारपुर, सोनगढ़, हैदराबाद, मटियारी, टंडो मोहम्मद खान, जमशोरो, दादू में तेज़ आंधी के साथ दरमियानी सी तेज़ चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश की तवक्को है। आने वाले 24 घंटों के दौरान बालाई, शुमाली, वस्ती मगरबी जनूबी इलाकों में बारिशें मुतवक्को हैं। बारिश की मिकदार कहीं 20 से 40 तो कहीं 60 मिलीमीटर के करीब हो सकती है। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।